यह मोटी लड़की जैसे ही अपने बॉयफ्रेंड के साथ टब में नहाने के लिए आती है तो वजन के चलते टब पलट जाता है, जिसके बाद इसका बॉयफ्रेंड बहुत ही दुखी हो जाता है। इस मोटी लड़की को यह सब देखकर अच्छा नहीं लगता है, इसलिए यह मोटी लड़की खुद से ही एक स्विमिंग पूल बनाने में लग जाती है, जिसके बाद जमीन को गड्ढा करके उसके ऊपर सीमेंट डालकर टाइल्स की मदद से चिपकाने लगती है। अब लास्ट में इतना खतरनाक बना दिया जिसे देखने के बाद आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएं। लेकिन वह देखने से पहले इस वीडियो को एक लाइक और एक सब्सक्राइब करते जाना, साथ ही यह वाला इमोजी जरूर कमेंट करें तो स्विमिंग पूल बनाकर खूब मजे करते।